प्रेगनेंसी में कई बार क्या होता है कि 6 वीक्स की प्रेगनेंसी हो जाती है, लेकिन फिर भी बेबी के दिल की धड़कन सुनाई देनी स्टार्ट नहीं होती है। तो इसके पीछे क्या रीजन हो सकता है? तो अगर आपकी पीरियड की साइकिल 28 दिन की है तो आपको 6 वीक्स के आसपास आपके बेबी के दिल की धड़कन सुनाई देनी स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी पीरियड की साइकिल थोड़ी सी लंबी है, जैसे 35 दिन की है या 40 दिन की है या उससे भी लंबी है, तो उस केस में क्या होगा कि आपको ओव्यूलेशन ही देरी से होगा, इम्प्लांटेशन देरी से होगा, उसमें बेबी की ग्रोथ भी देरी से स्टार्ट होगी और बेबी की दिल की धड़कन भी आपको देरी से सुनाई देनी स्टार्ट होगी। तो उस केस में आपके डॉक्टर आपको 8 वीक्स तक वेट करने के लिए बोल सकते हैं। मतलब आपकी प्रेगनेंसी के जब 2 महीने खत्म हो जाएंगे तब आपको बेबी के दिल की धड़कन सुनाई देनी स्टार्ट हो सकती है। उसके बाद भी नहीं आती है तो आपके डॉक्टर डिसाइड करेंगे कि आगे क्या करना है।